Hello, my dear kids. Welcome back to the Brain Root series by Amit Publishing House. I am Vandana and we are doing book 7. So children, this is your grammar book and the name of your book is Grammar Glitter Odyssey. And today we are going to do chapter number 3. And the name of the chapter is Pronouns. So as we have learned about nouns in the previous chapter, here we are going to learn about pronouns. So pronouns are the words that are used in place of noun to avoid repetition of noun. So आपको पता होगा कि pronoun वो words होते हैं जिन्हें हम noun के place पे use करते हैं ताकि बार बार noun को repeat ना किया जाए. For example, Monica is a brilliant girl. अब Monica की ही बात आगे हो रही है, तो she is the favorite of all the teachers. All of them admire her. अब यहाँ पे her भी कौन है? Monica. Them कौन है? Teachers. So these all underlined words or blue words that are underlined here, these all words are pronoun. So children, in this chapter we will learn about personal, possessive, relative, interrogative, demonstrative, emphatic, reflexive, distributive and indefinite pronouns. Now as we know what are pronouns, let's learn the kinds of pronoun. Pronoun kaun kaun se kinds ya phir types ke hote hain. There are different kinds of pronoun. Pronoun can be of many types or many kinds. The first one is personal pronoun. Personal pronoun means, आप जैसे इस word को सुनेंगे आपको लगेगा कि कुछ personal, खुद की बात हो रही है. So yes, personal pronoun talks about ourselves. So personal pronoun refers to the people or thing that are being asked about. जिन लोगों की बात हो रही है, those pronouns are personal pronouns. For example, we will go to the market. हम लोग market जाएंगे, तो हम लोगों में I am also included. So इसलिए we is a personal pronoun. Now personal pronouns are of following three kinds. तो personal pronoun three categories में आप divide कर सकते हैं. फर्स्ट इज फर्स्ट पर्सन, वो होता है जो स्पीकर होता है, जो बात कर रहा है, जैसे मैं अभी स्पीकर हूँ. सेकेंड पर्सन इज अ लिसनर, मीन्स आप जो सुन रहे हैं मुझे वो लिसनर हुए. एंड थर्ड पर्सन इज अ पर्सन और एनिमल और थिंग स्पोकन अबाउट. तो थर्ड पर्सन कोई भी हो सकता है, कोई पर्सन हो सकता है, कोई एनिमल हो सकता है या फिर कोई थिंग हो सकता है जिसके बारे में हम दोनों मिल के बात कर रहे हैं. मैंने आपको उस थर्ड पर्सन के बारे में बहुत सारी बातें बताई हैं. सो जब हम फर्स्ट पर्सन की बात करते हैं, मीन्स खुद की बात करते हैं, तो पर्सनल प्रोनाउन हम कौन कौन से यूज़ करते हैं? आई, मी, माइन, ये तीनों जो है सिंगुलर हैं. एंड वी एस, आवर्स, ये प्लूरल हैं. एंड ये सारे कॉमन जेंडर हैं. जब हम सेकंड पर्सन मीन्स आपकी बात करते हैं, तो यू एंड योर, हम सामने वाले के लिए यू या फिर योर यूज़ करते हैं. यू हम सिंगुलर के लिए और योर्स जो है प्लूरल के लिए यूज़ करते हैं. And it is also common gender. Next is third person. Third person की जब हम बात करें, means किसी तीसरे person की बात कर रहे हैं, तो he हम कह सकते हैं उसे him, his जो boys हैं उनके लिए, she, her, hers girls के लिए, और ये जितने भी हैं ये सारे singular हैं. It और its, they, them, their, these are plural. Now जैसे कि मैंने आपको बताया, ही हिम जो है बॉयज के लिए, शी हर गर्ल्स के लिए, इट जो है न्यूटर के लिए, और दे देम देयर्स जो है सब के लिए है. सो दीज पर्सन प्रोनाउंस आर डिवाइडेड इनटू दीज ग्रुप्स. पर्सन प्रोनाउंस आर ऑलवेज यूज इन द ऑर्डर ऑफ द सेकंड पर्सन. पर्सन प्रोनाउन जो है सेकंड पर्सन के ऑर्डर में यूज किए जाते हैं. द थर्ड पर्सन एंड द फर्स्ट पर्सन, रिमेंबर द फॉर्मूला 2-3-1. सो सबसे पहले जो है हमें सेकेंड पर्सन यूज़ करना है, फिर थर्ड पर्सन यूज़ करना है, और उसके बाद लास्ट में आता है फर्स्ट पर्सन, मीन्स आप. तो पहले आएगा सेकेंड, थर्ड एंड देन फर्स्ट विल कम. सो हमें क्या याद करना है? 2-3-1. सो यू, ही एंड आई आर फ्रेंड्स. तो अगर हम कोई भी ऐसे सेंटेंस लिखेंगे जिसमें तीनों आ रहे हैं, तो आप सेंटेंस में अपने आप को सबसे लास्ट में रखेंगे. You means second person, he means third person, and I means first person. So you, he and I are friends. Now children, let's quickly do this exercise. Here let's move on to the first exercise, which is exercise A.
चूज द करेक्ट प्रोनाउन फ्रॉम द ब्रैकेट एंड फिल इन द ब्लैंक्स. ब्रैकेट में से आपको प्रोनाउन को चूज करना और फिल करना है. योर हाउस इज एज कॉस्टली एज माइन. आई एम यंगर देन हिम. माय आंट इज अनवेल. आई एम गोइंग टू सी हर. क्योंकि आंट की बात हो रही है तो वी विल यूज हर. इट वॉज डैश हु वॉज डिक्लेयर द विनर. सो इट वॉज ही हु वॉज डिक्लेयर द विनर. सो लाइक दिस चिल्ड्रेन यू हैव टू कंप्लीट क्वेश्चन नंबर 5 to 8 आफ्टर चूजिंग द वर्ड्स फ्रॉम द बॉक्स. Now children, after learning about person pronouns, let's move on to the next pronoun, which is possessive pronoun. So children, possessive means something belonging to somebody. किसी की किसी सामान की बात करना. So here, possessive pronouns replace noun and also show possession. So ये जो possessive pronouns हैं ये possession show करते हैं. Ownership show करते हैं या फिर belonging को show करते हैं. Mine, ours, his, hers, yours, is and theirs are possessive pronouns. So, ये सारे वर्ड जो हैं ये possessive pronouns हैं. Example is, the ball is his and the bat is mine. So, यहाँ पे आप देखिए ball किसकी है उसकी है और bat किसकी मेरी है. So, यहाँ पे his और mine जो है possessive pronoun है. The books are not theirs. So, theirs क्या है possessive pronoun है. Possessive pronouns are written with an apostrophe. Possessive pronoun को without an apostrophe हम लिखते हैं. Means ऐसा नहीं कि s लिखा है तो हमने apostrophe s लगा दिया. No. Next is relative pronouns. So these refer to the pronoun that join sentences. Relative pronoun क्या करते हैं दो sentences को आपस में join कर देते हैं. For example, there are 10 people who help us. So, यहाँ पे सेंटेंस कह रहा है कि 10 पीपल हैं जिन्होंने मेरी हेल्प की है. तो यहाँ पे हु से हमने ज्वाइन कर दिया दोनों सेंटेंसेस को. द बुक विच यू गेव मी इज लॉस्ट. जो बुक तुमने मुझे दी थी वो खो गई है. सो यहाँ पे विच वर्ड ने ज्वाइन किया है दोनों अलग अलग सेंटेंसेस को. सो दीज टाइप ऑफ वर्ड्स आर कॉल्ड रिलेटिव प्रोनाउंस. नेक्स्ट फोर्थ वन इज इंटरोगेटिव प्रोनाउंस. इंटरोगेटिव प्रोनाउंस रिफर्स टू प्रोनाउन दैट आस्क क्वेश्चन. ये वैसे ऐसे प्रोनाउन हैं जो क्वेश्चंस को आस्क करते हैं मीन्स पूछते हैं. हु आर यू एंड व्हाट न्यूज आर यू डू यू ब्रिंग. सो यहाँ पे हु और व्हाट ये दोनों वर्ड्स क्या हैं इंटरोगेटिव प्रोनाउंस. नाउ लेट्स डू एक्सरसाइज नंबर बी. फिल इन द करेक्ट पॉजिटिव प्रोनाउंस इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. सो सेंटेंसेस दिए गए इसमें हमें पॉजिटिव प्रोनाउन को फिल करना है. माइन आर येलो. व्हाट आर yours, yours. That book is hers. This is mine. Are these books yours? This is my class. That is hers. Clear, children? So, like this, you have to complete the rest of the questions. Now the next exercise is exercise number C. Fill in the blanks with relative and interrogative pronouns. So yahan pe blanks diye gaye hain hame fill karna hai. Isme hame relative aur interrogative pronouns ko fill karna hai. Dash did you say? So dash did you say? What did you say? So this is interrogative pronoun. Where is the book which I gave you? So we will write here which. This is also interrogative pronoun. I do not know the person who called me this morning. So here we will write who. Clear children? So like this, attempt all these questions. Now the next type of pronoun is demonstrative pronoun. Demonstrative word means किसी भी चीज की तरफ इशारा करके बताना. Demonstrate करना that or this thing. So it shows or points out the person or thing to which it refers. तो ये क्या करता है उस person या फिर उस thing को show करता है point out करता है उसकी तरफ. This is my car.
ये मेरी कार है. सो यहाँ पे दिस वर्ड क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन. दैट वॉज हिज कार, आई वॉज ड्राइविंग. सो ये उसकी कार थी जो मैं ड्राइव कर रहा था. सो यहाँ पे दिस और दैट है हमारे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन्स. इसके अलावा चिल्ड्रेन दीज, दिस की जगह पे दीज एंड दैट की जगह पे दोज, ये दोनों वर्ड्स भी डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन्स में आते हैं. डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन्स आर यूजुअली फॉलोड बाय वर्ब. तो आप देखेंगे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन के बाद में आपको हमेशा वर्ब मिलेगा. क्लियर चिल्ड्रेन? नाउ लेट्स डू दिस एक्सरसाइज. एक्सरसाइज नंबर डी, फिल इन द ब्लैंक्स विद डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन्स. ब्लैंक्स को फिल करना डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन से. कैन एनी ऑफ यू डू डैश सम्स, क्या तुम में से कोई भी कर सकता है डैश सम्स, मीन्स दी सम्स, इन सम्स को क्या तुम में से कोई भी कर सकता है. वॉट इज दैट, या फिर हम दिस पे लिख सकते हैं वॉट इज दिस या वॉट इज दैट. गिव मी वन ऑफ दैट या फिर दिस, इसमें से एक मुझे दे दो. डैश मैंगोज आर नॉट राइट. सो यहाँ पे या तो दीज भी लिख सकते हैं या फिर दोज भी लिख सकते हैं. सो लेट्स राइट दोज. दोज मैंगोज आर नॉट राइट. सो दीज यू हैव टू डू योरसेल्फ. नेक्स्ट प्रोनाउन दैट वी आर गोइंग टू लर्न इज एम्फेटिक एंड रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन. सो व्हाट आर एम्फेटिक प्रोनाउन्स? प्रोनाउन्स व्हिच आर यूज्ड टू ऐड एम्फेसिस. जो एम्फेसिस जो किसी भी नाउन के वर्ड पे जो है एम्फेसिस एड ऑन करते हैं, उन्हें हम कहते हैं एम्फेटिक प्रोनाउन. फॉर एग्जाम्पल, ही हिमसेल्फ शुड फिनिश द वर्क, उसे खुद से काम पूरा कर. तो ही और हिमसेल्फ आप देख सकते हो दोनों एक ही पर्सन के लिए यूज हो रहा है और दोनों एक साथ ही लिखे हुए हैं. सो यहाँ पे हिमसेल्फ इज एम्फेटिक प्रोनाउन. नेक्स्ट सेंटेंस यू कैन सी, आई माई सेल्फ क्लोज द डोर. अब यहाँ पे आई और माई सेल्फ दोनों एक ही पर्सन के लिए यूज हो रहा है, तो मैंने खुद से ही डोर को क्लोज किया है. सो हियर माई सेल्फ इज द एम्फेटिक प्रोनाउन. नेक्स्ट वन इज रिफ्लेक्सिव. इट रिफर्स टू द प्रोनाउन दैट रिफ्लेक्ट द एक्शन, ऐसे प्रोनाउन जो एक्शन को रिफ्लेक्ट करते हैं. दैट इज डन बाई सब्जेक्ट अपॉन इटसेल्फ, जो सब्जेक्ट खुद पे करता है. So I slapped myself for spoiling my work. तो मैंने खुद को स्लैप किया. आप देख सकते हो दोनों ही वर्ड्स खुद के लिए यूज़ किए गए हैं और बीच में एक क्या आ गया, हमारा वर्ब आ गया. He hurt himself due to his carelessness. तो he और himself एक ही पर्सन के लिए यूज़ हुआ है लेकिन बीच में एक वर्ब आ गया. So ऐसे जो सेंटेंसेस आपको जब भी मिलेंगे, दीज सेंटेंसेस शो अस रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन्स. अ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कैन नेवर बी द सब्जेक्ट ऑफ अ सेंटेंस. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो है कभी भी सब्जेक्ट का क्या नहीं हो सकता, सेंटेंस का सब्जेक्ट नहीं हो सकता. माई सिस्टर एंड माई सेल्फ वेंट टू मैसूरी. सो मेरी सिस्टर और मैं मैसूरी गए, ये एक इनकरेक्ट सेंटेंस है. इसकी जगह करेक्ट सेंटेंस हम क्या लिखेंगे, माई सिस्टर एंड आई वेंट टू मैसूरी. मेरी सिस्टर और मैं मसूरी गए. सो दिस इज करेक्ट. सो यू हैव टू राइट द सेंटेंस लाइक दिस. नाउ लेट्स मूव ऑन टू एक्सरसाइज नंबर ई. टेक द करेक्ट ऑप्शन एंड मार्क वेदर द प्रोनाउंस यू हैव चूजन इज अ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन और एन एम्फेटिक प्रोनाउन. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यू हैव टू टेक द करेक्ट ऑप्शन. ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं आपको, उनमें से आपको चूज करना है कि विच वन इज बेटर. एंड जो आपने चूज किया है वो रिफ्लेक्सिव है या फिर एम्फेटिक है, दैट यू हैव टू टेल. सो सीमा हरसेल्फ, सीमा क्योंकि गर्ल है तो इसके लिए हिमसेल्फ नहीं लिख सकते, योरसेल्फ नहीं लिख सकते, तो हम लिखेंगे हरसेल्फ. सीमा हरसेल्फ लॉक द डोर एंड दिस इज एम्फेटिक प्रोनाउन. वी हैव टू राइट सिंपली ईपी. नेक्स्ट, डिड यू डू द होमवर्क योरसेल्फ, हर सेल्फ और आवर सेल्फ. अब यहाँ पे यू की बात हो रही है तो यू के लिए हम लिखेंगे यहाँ पे योर सेल्फ. डिड यू डू द होमवर्क योर सेल्फ, दिस इज रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन.
Now let's move on to the third question. I, अब I के लिए हम क्या लिखेंगे? Yourself, myself, themselves. तो मैं खुद की बात करें, so I will write myself. I myself made the reservation. This is also emphatic pronoun. I cut the hair ourselves. I cut my hair. मैंने खुद के बाल काटे हैं. Myself, ourselves, themselves. So myself will come here. अब आप देख सकते हो, here this myself is reflexive pronoun. Clear children? So like this complete question number 5 to 8. Now children, let's learn about the next pronoun, which is distributive pronoun. Pronouns that refers to noun one at a time. So ये जो pronoun है, ये noun को refer करते हैं सिर्फ एक बार, एक समय में एक बार. For example, each of us. सब बहुत सारे लोग हैं, बट उन सबको मिला के ईच बन गया है. हर एक पर्सन की बात हो रही है यहाँ पे. ईच ऑफ अस मस्ट कॉन्ट्रीब्यूट जेनरसली. हर एक को जेनरसली कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहिए. नीदर ऑफ देम अटेंडेड द सेरेमनी. उनमें से किसी ने भी सेरेमनी को अटेंड नहीं किया. तो बहुत सारे लोगों में से हर एक पर्टिकुलर पर्सन की यहाँ पे बात हो रही है. सो द प्रोनाउन इज डिस्ट्रीब्यूटिंग इटसेल्फ. That's why it is called distributive pronoun. Distributive pronouns are always in singular and take singular verbs. तो ये जो distributive pronouns होते हैं, ये इनके साथ हमेशा आपको singular verbs मिलेंगे. Next is indefinite pronouns. So these refers to the pronoun that talk about people, thing in a general way. So ये जो indefinite pronoun है, ये किसी भी पीपल मीन्स लोगों के या थिंग्स के बारे में एक जनरल तरीके से बात करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, वन डज नॉट नो वॉट टू से हियर. किसी को भी नहीं पता, एक इंसान को नहीं पता कि यहाँ पे क्या कहना है. नन शुड एवर हिट हिम. किसी को भी कभी उसे मारना नहीं चाहिए. सो वो वन और नन जो है, कोई भी पर्सन हो सकता है. नो बडी नोज द इनडिफिनाइट प्रोनाउंस. वन If used in a sentence, should be used throughout. अगर one हम किसी भी indefinite pronoun one अगर हम किसी भी sentence में use कर रहे हैं, तो उसे हमें पूरे sentence में use करना पड़ेगा. One must never abandon one's duty. एक इंसान को अपनी duty से कभी भी नहीं मुकरना चाहिए. Now let's fill in the blanks here. Let's move on to exercise number F. Fill in the blanks with distributive pronouns. तो first जो है, इसमें हमें distributive pronoun को fill करना है. I like dash of the film. हम इसमें fill कर सकते हैं neither भी और either भी, कुछ भी लिख सकते हैं. I like neither of the films. Dash of the students was asked a question. So, neither of the students, किसी भी बच्चे से क्वेश्चन नहीं पूछा गया. Neither of the students were asked a question. Dash of you has to pay the fine. तो तुम दो में से किसी एक को फाइन भरना पड़ेगा. So, we have written here either. Either of you has to pay the fine. So, similarly children do question number 4 to 8. Now the next is fill in the blanks with indefinite pronouns. तो यहाँ पे blanks को fill करना indefinite pronouns से. It's written here. Do you need else? Anything else? Something else? So do you need anything else? So anything will come here. It's pity that dash helped him. Nobody helped him. Has anyone seen my pencil? Someone seen my pencil. So has someone seen my pencil? क्या किसी ने मेरी पेंसिल को देखा है? Dash is at the door. Door पे है. Somebody is at the door. Anybody is at the door. So somebody is at the door. So children, like this complete question number 5 to 8. That is given here. Now let's move on to H part. Question number H.
रीराइट दीज सेंटेंसेस करेक्टली. यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, उन्हें हमें करेक्टली लिखना है. अ मैन इज लाइक्ड बाई ऑल हु इज ऑनेस्ट. तो इसकी जगह पे हमें सेंटेंस को करेक्ट करके लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे, एन ऑनेस्ट मैन इज लाइक्ड बाई ऑल. एन ऑनेस्ट मैन इज लाइक्ड बाई ऑल. नाउ सेकेंड क्वेश्चन, दिस कार वॉज प्रेजेंटेड बाई माई अंकल विच रन्स ऑन बैटरी. सो अब इसे कैसे करेक्ट करेंगे, दिस कार विच रन्स ऑन बैटरी वॉज प्रेजेंटेड बाय माई अंकल. सो राइट इट हियर, दिस कार विच रन्स ऑन बैटरी, ये जो कार बैटरी से चलती है, वॉज प्रेजेंटेड बाय माई अंकल. क्लियर चिल्ड्रेन? नाउ लेट्स मूव ऑन टू द थर्ड क्वेश्चन. This painting was bought by a rich art collector who was auctioned. So how we will correct this? This painting that was auctioned was bought by a rich art collector. दूसरी तरीका है जैसे हम इसे लिख सकते हैं, वो है A rich art collector bought this painting that was auctioned. तो दोनों ही तरीके चिल्ड्रन यहाँ पे सही हैं. So let's write here. This painting was auctioned. Was bought by a rich art collector. Clear children? This painting that was auctioned was bought by a rich art collector. दूसरा तरीका भी मैंने आपको बताया कैसे लिख सकते हैं. A rich art collector bought this painting that was auctioned. Clear children? So both the ways are correct. So like this, you have to complete question number 4 to 8. You have to correct the sentences. Next, let's move on to exercise number I. Here you have to match the two parts of these शॉर्ट डायलॉग्स. यहाँ पे कुछ शॉर्ट डायलॉग्स दिए गए, आपको दोनों पार्ट्स को मैच करना है. सो हियर द फर्स्ट वन इज, वेयर डिड यू लर्न टू सिंग. सो द करेक्ट आंसर इज, एक्चुअली आई लर्न इट माई सेल्फ. दिस इज नंबर वन. मे आई बोरो द न्यूज पेपर. सो दिस इज सेकेंड. सर्टेनली help yourself. When do you have a bandage? Why do you have a bandage around your head? Well, I hurt myself. So like this children, you have to match the given sentences. Now let's move on to question number J. Join this set of sentences with relative pronouns. So hame in sentences ko join karna hai kaise, relative pronouns se. The tiger was pursuing a bug. The bug was injured. तो क्या बनेगा sentence? The tiger was pursuing a bug which was injured. So the bug की जगह पे हम लिख देंगे which. Clear children? Now the next one is, bring me the purse. It is
on the bed. So children, you have to do the correction. On ka one ka on ho jayega. Bring me the purse. It is on the bed. So kaise hum in dono sentences ko join karenge? Bring me the purse which is on the bed. So 8 ko cut karenge. Which likhenge? Which is on the bed. This is the prize he won for his essay. So how we will join these two sentences? This is a prize. So this is a prize which he won for his essay. So like this, children, complete the rest of the questions. Now children, let's learn what is seeking advice. Read the conversation between two friends about the importance of learning English. तो यहाँ पे दो friends हैं, वो दोनों आपस में बात कर रहे हैं किसके बारे में? Importance of learning English. English, why is it important to learn English? तो इस पे इन दोनों के बीच में conversation हो रहा है. The friends name are Rajan and Aman. So Rajan ने बोला, Hey Aman, how are you? Aman ने बोला, I am fine. And you? Rajan said, I am also fine. How is your studies going? And Aman ने बोला, Well, where are you? What are you doing? So Rajan ne bola, I am reading an article about the importance of learning English. Main ek article pad raha hu jisme importance batai gayi hai English learn karne ki. To Aman ne kya bola, actually English is essential in our every walk of life, but you know I am weak in English. I need to study English more. Tumhe pata hoga ki main English mein weak hu. Kaun weak hai? Aman. Rajan, if you learn communicative English or take a course of English writing, your weakness will be gone. अगर तुम जो है कोई communicative class attend करो या फिर English writing course को join करो तो आपकी जो weakness है वो चली जाएगी. Aman, is it true? My father suggests and writes me to learn English attentively. So Aman ने कहा कि कैसा सच में है? मेरे father ने मुझसे बोला है कि English को अच्छे से learn करो और attentively उसको लिखना है और लर्न करना है. कैन यू प्लीज लेट टेल मी द इम्पोर्टेंस ऑफ लर्निंग इंग्लिश. क्या तुम मुझे इंग्लिश को लर्न करने के लिए हेल्प कर सकते हो, इम्पोर्टेंस बता सकते हो क्या इंग्लिश की? सो व्हाट राजन सेज, यस ऑफ कोर्स, फर्स्टली इंग्लिश इज एन इंटरनेशनल लैंग्वेज. तो अब जो है राजन ने बताया कि इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, हेंस इट इज एसेंशियल फॉर हायर एजुकेशन. इसलिए हायर एजुकेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है. ऑल द बुक्स ऑन हायर एजुकेशन ऑफ एवरी ब्रांच ऑफ नॉलेज आर रिटन इन इंग्लिश. जितनी भी बुक्स हैं हायर एजुकेशन की हर एक ब्रांच में वो सब जो है इंग्लिश में लिखी हुई हैं. सेकेंडली वी कैन नॉट गेट अ गुड जॉब एंड अर्न मनी विदाउट लर्निंग इंग्लिश. और दूसरी बात उसने कहा कि इंग्लिश को बिना लर्न किए हम हायर गुड जॉब्स नहीं पा सकते हैं और अच्छी इनकम नहीं कर सकते हैं. नाउ व्हाट अमन सेज, हाउ डज इंग्लिश हेल्प इन हायर एजुकेशन. इंग्लिश का क्या यूज है हायर एजुकेशन में? सो राजन सेज, इन हायर एजुकेशन इंग्लिश इज एसेंशियल. इफ यू स्टडी इन मेडिकल एंड टेक्निकल एजुकेशन यू विल सी दैट ऑल द बुक्स देयर आर इन इंग्लिश. तो राजन ने कहा कि अगर तुम मेडिकल या फिर टेक्निकल एजुकेशन लेना चाहते हो तो तुम्हें पता चलेगा जितनी भी बुक्स हैं वो सारी इंग्लिश में ही लिखी हुई हैं. प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश इज मस्ट फॉर दैट. और अगर तुम्हें ये बुक्स पढ़नी है तो आपकी जो इंग्लिश की प्रोफिशिएंसी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए. सो व्हाट अमन सेज, देन वी नीड टू नो इंग्लिश, इट हैज़ नो ऑल्टरनेटिव. तो अमन ने कहा कि हाँ तुम सही कह रहे हो, अगर ऐसा कुछ है तो हाँ इंग्लिश हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसका कोई भी ऑल्टरनेटिव नहीं है. नाउ वॉट यू हैव टू डू, यू हैव नाउ वर्क इन पेयर एंड इनैक्ट दी सिचुएशंस. अब यहाँ पे कुछ सिचुएशंस दी गई हैं, ऐसे ही कुछ कॉन्वर्सेशन आपको लिखना है. कॉन्वर्सेशन बिटवीन अ टीचर एंड अ स्टूडेंट अबाउट एग्जाम प्रिपरेशन. तो एक टीचर और स्टूडेंट आपस में बात करें एग्जाम प्रिपरेशन की, वो आपको लिखना है. मीरा वॉन्ट्स टू अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप सो दैट शी कैन कॉन्टिन्यू हर कॉलेज एजुकेशन. She talks to the college counselor to find out more about the scholarship. तो अब मीरा को क्या चाहिए? Scholarship चाहिए ताकि वो college में आगे पढ़ाई को continue कर सके.
तो उसके लिए वो गई है अपने कॉलेज काउंसलर के पास और उससे वो क्या पूछ रही है, स्कॉलरशिप के बारे में. नेक्स्ट थर्ड वन है, सतीश हैज़ एन इम्पॉर्टेंट फुटबॉल मैच. सतीश जो है उसका एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फुटबॉल मैच है, आने वाला है. बट हिज फाइनल एग्जाम्स आर ऑल्सो अराउंड द कॉर्नर. लेकिन उसके फाइनल एग्जाम्स भी पास ही हैं. ही अप्रोचेज हिज फुटबॉल कोच फॉर सजेशन. वो अपने फुटबॉल कोच के पास जाता है उनसे कुछ सजेशन मांगने के लिए. द कोच एडवाइजेज हिम ऑन हाउ बेस्ट ही कैन डिवाइड हिज टाइम बिटवीन टू दीज टू एक्टिविटीज. तो कोच ने उसे एडवाइस किया है कि कैसे तुम अपने टाइम को जो है इन दोनों एक्टिविटीज़ के बीच में क्या कर सकते हो, डिवाइड कर सकते हो. नाउ द फोर्थ वन, अ टीचर एंड अ स्टूडेंट हु वांट्स टू नो हाउ टू प्रिपेयर फॉर द बोर्ड एग्जाम. सो एक टीचर और स्टूडेंट के बीच में कॉन्वर्सेशन लिखनी है जिसमें दोनों ही डिस्कस कर रहे हैं अबाउट बोर्ड एग्जाम और कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए. सो चिल्ड्रन, यू हैव टू कंप्लीट ऑल दीज कॉन्वर्सेशन दैट आर गिवन हियर लाइक वी हैव रेड अबव. सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड हाउ टू राइट द कॉन्वर्सेशन. सो चिल्ड्रन, थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड आई विल बी मीटिंग यू सून विद अ न्यू वीडियो.